Students, today we'll study a poem She Walks in Beauty, poetry of Lord Byron. She Walks in Beauty is a poem about Miss Annie Wilmot, cousin of the poet Lord Byron. Once she met in a ball dance, and the poet was too much attracted by her beauty. She Walks in Beauty, George Gordon Byron. Full name of G. Byron is George Gordon Byron. G. George G. Gordon Byron, and was born in 1788 and died in 1824. Though his family was poor and he lived hand to mouth, उसकी जिंदगी गरीबी की जिंदगी थी और कर्जे से बचने के लिए वो फ्रांस भाग गया था. After his marriage, he returned, but very quickly he again went to France. She Walks in Beauty is a poem about Miss Annie Wilmot, who was his cousin. Once he met to her in a ball dance. She was sprinkled, she was decorated, she had wore a black gown and looking more gorgeous. उसने ब्लैक रंग का चोगा पहन रखा था और वो बहुत ही खूबसूरत लग रही थी. The poem She Walks in Beauty was written in June 1814 when Byron was on the peak of glory. जब कवि उसकी ऊंचाइयों को छूने पर था, peak of glory. At that moment, this poem was composed. The poem is the highest glorification of beauty. और ये जो कविता है ब्यूटी का ग्लोरिफिकेशन किया गया है. एन एग्जाम्पल ऑफ अडोरेशन एंड अडलेशन. अडोरेशन, प्रेम में इतना पागल हो जाना कि अपने लवर और बिलव्ड को देवता के समान समझने लगे. And this poem is an example of adoration. Byron describes the beauty of the lady as having attained perfection. इस कविता में बायरन ने ब्यूटी की परफेक्शन को बताया है. ब्यूटी, फिजिकल ब्यूटी and spiritual beauty. First he describes the lady's charm, physical charm, and then he describes her spiritual charm, शारीरिक सौंदर्य और मानसिक सौंदर्य दोनों को उसने समझाया है. Her beauty is compared to the night of cloudless sky, studded with stars, shining stars. उसकी खूबसूरती की तुलना उस आसमान से की है जो बादलों से रहित है और चमकते हुए तारों से भरा हुआ है. Let us start the poem. She walks in beauty. She walks in beauty. अभी हमने जो पिक्चर देखी इससे पूर्व
She walks in beauty. First of all, who is she? She कौन? Miss Annie Wilmot, cousin of the poet. Walks in beauty. वो खूबसूरती में चलती है, उसके कदम जमी पे नहीं खूबसूरती में पड़ते हैं. That means she is too much beautiful. Like the night of cloudless climes and skies. Like the night of cloudless climb atmosphere, cloudless बादलों से रहित वातावरण वाली. Like the night of cloudless, बादलों से रहित रात. Climes and starry skies, ऐसा वातावरण. एंड स्टेरी स्काइज, स्टार, और उससे भरा हुआ आसमान, स्काइज. वो इतनी खूबसूरत है जैसे हम कोई रात देखते हैं जिसमें एक भी बादल न हो और जिसमें तारे चमक रहे हो. शाइनिंग द स्टार्स लाइक द नाइट. यहां पे सिमिली, the poet uses simile, like the night of cloudless climes. तारों से भरी हुई रात की तरह स्वच्छ वातावरण वाली रात होती है जैसे, ऐसे ही वो खूबसूरत लग रही है. एंड ऑल दैट बेस्ट ऑफ डार्क एंड ब्राइट, एंड ऑल दैट इज बेस्ट ऑफ डार्क एंड ब्राइट. Dark and bright. Dark and bright, there are two opposite components. One is dark and other is bright. And all that best, जो कुछ भी इनसे बेस्ट बनता है, the best combination of dark and bright was present in her beauty. उसकी खूबसूरती में डार्क और ब्राइट का बेस्ट कॉम्बिनेशन था. डार्क और ब्राइट से जो भी बेस्ट कॉम्बिनेशन बनता है वो उसकी खूबसूरती में था. बिकॉज सी वॉज वाइट कलर्ड, खूबसूरत थी वो सफ़ेद रंग की, और उसकी जो आंखें थी वो ब्लैक. इस तरह से कवि ने बताया है कि डार्क और ब्राइट से जो भी बेस्ट कॉम्बिनेशन बनता है, ऑल दैट एंड ऑल दैट इज बेस्ट ऑफ डार्क एंड ब्राइट. जो कुछ भी डार्क और ब्राइट से बेस्ट कलर बनता है, मीट इन हर एस्पेक्ट, उसके चेहरे से झलक रहा था. मीट इन हर एस्पेक्ट, उसके चेहरे से, एस्पेक्ट चेहरा, एंड हर आइज, और उसकी आंखों से. उसका चेहरा ब्राइट, उसकी आईज डार्क. डार्क और ब्राइट से जो बेस्ट कलर बन सकता था, जो बेस्ट खूबसूरती बन सकती थी, मीट एन एस्पेक्ट, वो उसके चेहरे से झलक रही थी, प्रतिबिंबित हो रही थी. दस मेलो टू दैट टेंडर लाइट. दस टेंडर, कोमल, सॉफ्ट, मेलो, मैच्योर, परिपक्व, मेलो, राइपनेस, मैच्योरिटी, टू दैट टेंडर लाइट. दस इस तरह से मेलो टू दैट टेंडर लाइट, उसकी वो जो खूबसूरती थी वो परिपक्व थी और बहुत कोमल थी. ऐसा नहीं कि वो खराब होने की स्थिति में हो, मैच्योर और टेंडर. विच हेवन टू गॉडी डेड डिनाइज. ऐसी खूबसूरती हेवन से लेकर के दिन तक, इस धरती से लेकर आसमान तक, हेवन टू गॉडी डेज डिनाइज,
डिनाई, मना कर दे, नहीं मिलेगी। गोडी, गॉज, चमकीला, ब्राइट डे, खूबसूरत दिन। स्वर्ग से लेकर के इस खूबसूरत दिन तक आपको ऐसी खूबसूरती नहीं मिलेगी। पोइट glorifies the beauty of her cousin, Miss Annie Wilmot. She was too much beautiful that heaven to gaudy days will not present such beauty as she was. इतनी खूबसूरती आपको कहीं नहीं मिलेगी। Byron praises her beauty in this poem. इस कविता में बायरन ने उसकी खूबसूरती की प्रशंसा की है। Byron meet her at a dance party. She wore a black gown decorated with bright sprinkles. उसने ब्लैक गाउन पहन रखा था और उस पर सितारे लगे हुए थे। चूंकि आसमान जो है ब्लू होता है और उसमें स्टार्स होते हैं, इसीलिए कवि ने उसकी ड्रेस को देख करके उसके मुंह से निकला, क्लाउडलेस क्लाइम्स एंड स्टेडी स्काइज। तुम तो तारों से भरी हुई रात की तरह खूबसूरत लग रही हो। फिर उसके पैस और उसकी आंखों को देख करके कवि क्या कहने लगता है? ऑल दैट बेस्ट ऑफ डार्क एंड ब्राइट। जो कुछ भी डार्क और ब्राइट से बेस्ट बन सकता था, वो कहां पे बन रहा है? मीट हर इन हर एस्पेक्ट एंड हर आईज। मीट इन हर एस्पेक्ट एंड हर आईज। उसकी आंखों से, उसके चेहरे से रिफ्लेक्ट हो रहा है, प्रतिबिंबित हो रहा है, दिख रहा है। Thus mellowed to that tender light which heaven to God day denies. और इस तरह से उसकी खूबसूरती बहुत ही टेंडर है, मेलोड है, परिपक्व है, कोई कमी नहीं है। Which heaven to God day denies. Such beauty cannot be found in heaven and on this earth. ऐसी खूबसूरती ना तो स्वर्ग में मिलेगी और ना इस धरती पे। फर्स्ट, बायरन डिस्क्राइब्स हर फिजिकल ब्यूटी। फर्स्ट जो स्ट्रेंजर्स है उनमें बायरन ने उसकी फिजिकल ब्यूटी को बताया है। शी वॉज लुकिंग अ परफेक्ट पीस ऑफ ब्यूटी। Her beauty was like a beautiful night full of night stars without any clouds. In her beauty, there was a perfect combination of light and darkness. From her appearance and from her deep dark eyes, she was mellowed to that tender light that we do not witness on a bright and sunny day. So perfect was the mingling of light and darkness that had there been said. उस ब्यूटी में अगर थोड़ा सा भी कुछ कम होता या ज़्यादा होता तो क्या फर्क पड़ सकता था? One said the more, one ray the less, head half impaired the nameless grace. अगर एक शेड और ज्यादा होती, once had the ray more, sad, sad of beauty, खूबसूरती की एक अगर झलक, एक परछाई, the more, one ray the less, यह हल्की सी एक किरण, less, कम होती, head half impaired the nameless grace,
तो उसकी खूबसूरती, उसकी ब्यूटी, उसकी ग्रेस, जो कि नेमलेस है, अद्वितीय है, हेड हाफ इम्पेयर्ड, वो आदि बिगड़ जाती, इम्पेयर हो जाती। उसकी खूबसूरती जो परफेक्ट है, जिसमें कोई कमी नहीं है, वो खूबसूरती आदि रह जाती, बिगड़ जाती। A said the more, airy the less in her perfect beauty, it would have damaged the nameless grace, the nameless charm which flows in her long black hair and soft lighten her face. उसकी वह खूबसूरती जिसमें बिल्कुल कमी नहीं है, जो परफेक्ट है, हेड हाफ इम्पेयर्ड, वो आदि बिगड़ जाती अगर उसमें थोड़ा सा और कम या ज़्यादा हो जाता। विच वेव्स इन एवरी रेवन ट्रेस, रेवन ट्रेस, दिस वर्ड इज इंपॉर्टेंट। रेवन ट्रेस, सिल्क ट्रेस, बालों की चोटी का गुच्छा, उसके कोमल सॉफ्ट बाल। विच वेव्स इन एवरी रेवन ट्रेस, जो उसकी बालों की लटों से दिख रहा है, खूबसूरत लग रहा है। और सॉफ्टली लाइटन ओवर हर फेस, या वो बालों की लट उसकी जो चेहरे पे लटक रही है, सॉफ्टली लाइटन, बहुत ही सॉफ्ट तरीके से जो लटक रही है, ओवर हर फेस। वेयर थॉट्स सीडनली स्वीट एक्सप्रेस। नाउ, यहां तक हमने उसकी फिजिकल ब्यूटी को देखा, उसके बाल, उसके गाल, उसकी आंखें, सब कुछ फिजिकल है। एंड नाउ पॉइंट कम्स टू द स्पिरिचुअल ब्यूटी। अब कभी स्पिरिचुअल ब्यूटी पे आता है। जस्ट सी, where her thoughts suddenly sweet express, thoughts express, उसके विचार, उसके थॉट्स, उसके आइडियाज, उसकी थिंकिंग एक्सप्रेस, वो एक्सप्रेस करती है। सीरनली स्वीट, सीरनली स्वीट, बहुत ही मधुर, स्वीट। सीरनली, कामली, शांति से, बहुत ही शांत। स्वीट एक्सप्रेस, उसके जो विचार है बहुत पीसफुल है, शांत है। हाउ प्योर, हाउ डियर देयर ड्वेलिंग प्लेस। विचार कहाँ से आते हैं? मस्तिष्क से। ड्वेलिंग प्लेस, जहां से वे उत्पन्न होते हैं। उत्पत्ति स्थान, ड्वेलिंग प्लेस, उत्पत्ति स्थान किनका? थॉट्स, विचारों का। उसके विचारों का जो उत्पत्ति स्थान है, अर्थात उसका माइंड। हाउ प्योर, कितना पवित्र है। हाउ डियर, कितना प्रिय है। हाउ प्योर, हाउ डियर द ड्वेलिंग प्लेस, उनका चिंतन स्थान कितना पवित्र है और कितना प्रिय है। हर चार्मिंग फेस एक्सप्रेस हर स्वीट थॉट्स, द ब्यूटी ऑफ हर फेस पॉइंट्स to beauty inside her heart or mind. On her cheeks and her forehead played so soft, so calm, so eloquent smiles, or softly lightens over her face. How pure, how dear that dwelling place. कितना अच्छा है